आप बताइए इनके बारे में, कितना के दूध काट दिया है ना? भैया मजले दे भैया मजार था भाई। हाँ जी। इना का 18 किलो दूध। अच्छा जी, तीसरा है भाई। बहुत बढ़िया। या यार दे नहीं भाई, नाम जीत के क्या उनसे रखिए। ठीक है। रिया दे भैया प्योर मुर्रा ने चल भाई। इसना का 23 किलो दूध भाई। अच्छा भाई। यार या भाई 21,000 रुपये चीज का है। ठीक है। रिया भाई इसकी कचड़ी है। अच्छा। 7 बीघा की कचड़ी है यार। और भाई देख लो, यह कचड़ी इसकी है भाई। 1 साल की कचड़ी है भाई यार। मैं तो बढ़िया ले रहे हो भाई, सारे के सारे फोकस हो रहे करके में। अरे यार देखो भाई, यह ही लीजिए भाई 1.5 लाख रुपये की थी। तीसरा क्या होगी, इसका काट ज्यादा 24 किलो दूध। ये